हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश वर्णमाला बेसिक ऑफ इंग्लिश। वर्णमाला क्या होती है? वर्णों का व्यवस्थित क्रम। इसे अक्षरमाला भी बोला जाता है। इंग्लिश में अल्फ़ाबेट कितनी होती हैं? 1। सिर्फ इंग्लिश में और हिंदी में अल्फ़ाबेट सिर्फ 1 ही होता है। एंड वर्ण कितनी होती हैं? 26। चलो स्टार्ट करते हैं। जैसे ए का आ, बड़ा आ भी बोलते हैं, ए ओ, और वा का बा, सी का क्या बोलते हैं? सा और का, डी का दा और डा, ई का क्या बोलेंगे? ई, बड़े ए। वर्णों के हिसाब से वर्णों का अलग अलग क्रम साउंड्स होता है। फा का क्या बोलते हैं? फा। जी का गा और जा भी होता है कभी कभी। और एच का हा, आई का आई, ई और जा का ज जा, के का, एल का मा, ला, एम का मा, एन का ना, ओ का ओ आ भी होता है। पी का क्या होता है? पा। क्यू का फा, आर का रा, एस का सा, सीटी वाला सा भी आता है, इसमें सा आ जाता है। और टा का क्या होगा? ता और टा। यू का या और ऊ और आ भी होता है। वी का वा। डब्लू का क्या होता है? वा। और एक्स का रे, एक्स वी। और वाई का या भी आ जाता है कभी कभी। और जेड का जे। इंग्लिश में वॉवल्स कितने होते हैं? 5 और कॉन्सोनेंट 21। वॉवल कौन कौन से हैं? ए, ई, आई, ओ, यू। और कॉन्सोनेंट्स कितनी हैं? रेस्ट जो बचे हुए होते हैं। इंग्लिश में वर्ड कितने होते हैं? 26। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर दिस वॉचिंग।